गरीब पप्पी कचरे से केले उठाकर खा रहा होता है तो ये अमीर पप्पीज उसे देखकर हंस रहे होते हैं। ये क्यूट सा गरीब पप्पी दुखी होकर रोने लगता है। फिर ये पप्पी थोड़ा कबाड़ इकट्ठा करता है और बाजार जाकर बेच देता है। इसके बाद वह झाड़ू पोछा लगाकर कुछ पैसे कमाता है और उन पैसों से खेत में जाकर ताजी सब्जियां खरीद लेता है। क्यूट पप्पी बाजार आकर इन सब्जियों को अच्छे रेट में बेचता है। इन पैसों से वह आइसक्रीम खरीदता है और उसे भी बेच देता है। अब इस प्यारे से नन्हे पप्पी ने बहुत सारे पैसे कमा लिए होते हैं। फिर ये पप्पी उन अमीर पपीज को उनकी औकात दिखाने के लिए चिकन रोस्ट खरीद कर उनके सामने खाने लगता है। यह देखकर अमीर पपीज एकदम से हैरान रह जाते हैं। इस गरीब पप्पी के लिए लाइक और सब्सक्राइब कर देना। ये बेचारा